हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइज आज के टाइम में हर कोई चाहता है कि उसके बाल परफेक्ट रहे। मतलब हम घर में हमारे बालों को सेट करते हैं, जैसे ही बाहर निकलते हैं हमारे बाल पूरी तरह से बिगड़ जाते हैं। तो गाइज आज मैं आपको कुछ नेचुरल चीज़ें बताऊंगा जिससे आप अपने बालों में वॉल्यूम ऐड कर पाएंगे। मतलब इसमें कोई भी तरह की वैक्स प्रोडक्ट मैंने यूज़ नहीं किया, हेयर ड्रायर यूज़ नहीं किया। सिर्फ मैंने यूज़ किया है तो हेयर ऑयल, टॉवेल और एक कोम, जिससे आप अपने बालों में वॉल्यूम ऐड कर पाएंगे नेचुरली। तो गाइज अगर आप लोगों को ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो एंड तक देखना ना भूले, और गाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूले। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइज सबसे पहली चीज़ तो आपको करनी है कि आपको अपने बालों को पूरी तरह से भीगा देना है, मतलब पूरी तरह से वेट कर देना है आपको अपने बालों को। आप देख सकते हैं मेरे बाल पूरी तरह से गीले हो गए हैं। तो गाइस जब आप लोगों ने अपने बालों को गीला कर दिया तो अब आपको ड्रायर की मदद से नहीं, एक ऐसे रुमाल लेना है, मतलब एक टॉवेल लेना है, जिससे आपको अपने बालों को ड्राई करना है। मतलब पूरी तरह से ड्राई नहीं, थोड़े बाल आपके वेट होने ही चाहिए, थोड़े बाल आपको वेट रखने हैं, बाकी सारे बाल आपको ड्राई कर देने हैं। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने मेरे बाल थोड़े से वेट रखे हैं। अब आपको क्या करना है, मतलब मैं अपने बाल को हर बार लेफ्ट साइड पे रखता हूँ। आप लोगों ने देखा होगा सारे वीडियोस में मेरे बाल इस साइड पे है। तो अगर मुझे वॉल्यूम ऐड करना है तो मैं अपने सारे बालों को पहले तो पीछे की साइड करूँगा, जिससे क्या होगा कि मेरे सारे बाल जो मैंने ये टॉवेल से सूखा है वो सब कर्ली हो गए होंगे। मतलब उससे अब मैं पीछे ऐसे ले जाऊँगा अपने बालों को, उससे क्या होगा कि मेरे सारे बाल स्ट्रेट हो जाएंगे। तो पहले आपको अपने सारे बालों को स्ट्रेट करना है। हो गए। अब थोड़े से वेट है मेरे बाल। आपको जो ऑपोजिट साइड, मतलब मैं मेरे बाल को हर बार लेफ्ट साइड रखता हूँ, तो इस बार मैं अपने मेरे सारे बालों को राइट साइड कर दूंगा। तो गाइस जैसे कि आप लोगों ने देखा मैंने मेरे सारे बाल राइट साइड की ओर कर दिए। मतलब मैं मैं हर बार अपने बालों को लेफ्ट साइड रखता हूँ, तो इस बार मैंने ऑपोजिट साइड कर दिए मेरे बाल। अगर आप राइट साइड रखते हैं तो आपको लेफ्ट साइड कर देने हैं। अगर आप अपने बालों को स्ट्रेट रखते हैं तो आप कोई भी साइड कर सकते हैं अपने बालों को। और अब क्या करना है, आपको 5 मिनट तक अपने बालों को थोड़ा सा ड्राई होने देना है। आपको टॉवेल का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ फैन का यूज़ करना है। मतलब आपके घर में जो फैन होगा उससे अपने बालों को नेचुरली ड्राई होने देना है। उसके बाद आपको ये ऑयल अपने बालों में डालना है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि यही ऑयल, आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं, पर नॉन स्टिकी ऑयल होना चाहिए। आपको 2-3 ड्रॉप्स ही डालना है। मैं आपको आगे दिखाऊंगा, पर आपको 5 मिनट तक अपने बालों को ऐसे ही रहने देना है। 5 minutes later. तो गाइस जैसा आप देख सकते हैं 5 मिनट हो गए, मेरे बाल थोड़े से ड्राई भी हो गए पर थोड़े से वेट है। आपको वेट ही रहने देने हैं। अब आपको ये ऑयल लेना है, थोड़ा सा 2-3 ड्रॉप्स डालनी है। उसके बाद अपने बालों में ऐसे लगा देना है। बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, आपको सिर्फ 2 या 3 ड्रॉप्स ही लेनी है। अब आपको एक कोम लेना है और अपने बालों को मतलब एक जिस तरफ आपने रखा है उस तरफ आपको ऐसे करना है। अब आप लोगों ने ऑयल लगा दिया है तो अब आपको थोड़ा सा पानी अपने हाथ में लेना है और अपने बालों पे ऐसे लगा देना है। उससे क्या होगा कि आपके बालों में जो ऑयल होगा वो आपके बालों के बीच में, मतलब आपके बालों को स्टिक नहीं करेगा, और आपके बाल मतलब ऐसे आपके बालों के बीच में थोड़ी सी गैप रहेगी। अब आपको जिस भी तरफ आपको वॉल्यूम ऐड करना है उस तरफ आपको ले जाने हैं अपने बाल। मैं स्ट्रेट रख रहा हूँ इसलिए मैं पूरी तरह से इस तरफ, आपको पूरी तरह से इस तरफ करना है अपने बालों को। अब देख सकते हैं ये अभी अच्छा नहीं लग रहा, पर मुझे मेरे बालों को पूरी तरह से स्ट्रेट ऐसे रखने हैं।
मैं पूरी तरह से इस तरफ ले जाऊंगा और फिर वापस बीच में ला दूंगा। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मेरे बालों में वॉल्यूम बहुत ज़्यादा आ गया है। अगर आपको लग रहा है कि आपके बालों में ऑयल बहुत ज़्यादा आ गया है तो कोई बात नहीं, आपको आपके बालों को थोड़ा सा वेट कर देना है और फिर से एक टॉवल लेके ड्राई कर देना है। पर इस बार आपको 5 मिनट तक वेट नहीं करना है, सीधा अपने बालों को ऑपोजिट साइड ऐसे कोम करें, फिर दूसरी तरफ इसे वापस कोम कर दें। अगर आप लोगों को पूरी तरह से ऐसे स्ट्रेट बाल चाहिए तो आप पूरी तरह से मतलब ऑपोजिट साइड में कोम कर दें अपने बालों को और वापस ऐसे स्ट्रेट कर दें बीच में। अब आपको अपने बालों को जैसे मतलब सेट करना है आप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं आपको वॉल्यूम बहुत ज़्यादा मिल गया है अपने बालों के लिए। आप लोग देख सकते हैं मेरे बाल पूरी तरह से अब स्ट्रेट हो गए हैं। स्ट्रेट नहीं, मेरे बालों में वॉल्यूम आ गया है मतलब। तो गाइस ये नेचुरल ट्रिक थी जिससे आप अपने बालों में वॉल्यूम ऐड कर सकते हैं। सिर्फ आपको चाहिए थोड़ा सा ऑयल और एक कोम और एक टॉवल भी। तो गाइस ये थी वो सिंपल ट्रिक जिससे आप अपने बालों में वॉल्यूम ऐड कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ ऑयल की हेल्प से और एक कोम की हेल्प से। तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और गाइस इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना। तो गाइस सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय।